हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे और अपना और अपने परिवार का अच्छे से ध्यान रख रहे होंगे। तो आपकी काफी दिन से कमेंट आ रही थी कि लाइस कॉम्बिंग कीजिए, नेट पिकिंग कीजिए। तो मैंने कोशिश किया है इस वीडियो में कि आपको ज्यादा से ज्यादा क्लियर कर पाऊं। वैसे मुझे झूठ बोलना पड़ा है आगे वीडियो में। प्लीज आप लास्ट तक बने रहना, तभी आप लोगों को पूरा क्लियर हो पाएगा कि कैसे नेट पिकिंग हुई है और कैसे ये लाइस कॉम्बिंग हुई है। तो दादी से मैंने अपनी से ये लाइस कॉम्बिंग कराया, मतलब सॉरी कॉम्बिंग नहीं कराया, नेट पिकिंग मैंने कराई है। तो दादी को झूठ बोलना पड़ा कि मेरे बालों में जूम हो चुकी हैं, जूं हो चुकी हैं। तो आप प्लीज इन्हें चेक कर दीजिए। दादी चेक भी नहीं कर रही थी, लेकिन जबरदस्ती मैंने कराया है आप सबको दिखाने के लिए, क्योंकि आप लोग बोल रहे थे या तो दादी से कराइए या फिर मम्मा से कराइए। तो फिलहाल दादी मेरे पास थी, तो मैंने अपनी दादी से ही ये नेट पिकिंग कराया है। उम्मीद करती हूँ आपको इस वीडियो में अच्छे से क्लियर हो पाएगा ये नेट पिकिंग का डाउट जैसा भी हुआ है। तो प्लीज चैनल पर अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना। बेल आइकन को प्रेस करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। अगर आप बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे तो आपके पास जो वीडियो की नोटिफिकेशन है वो टाइम से जाएगी, क्योंकि मेरे चैनल पे डेली सुबह को 8 बजे वीडियो अपलोड होती है। जिन्होंने प्रीवियस वीडियो चेक नहीं किए प्लीज प्रीवियस वीडियो चेक कीजिए, क्योंकि आप लोग बोलते हैं ऑयलिंग या फिर कॉम्बिंग, वेट कॉम्बिंग पे भी वीडियो है, ऑयलिंग पे बहुत सारी वीडियो मैंने चैनल पे अपलोड की हुई है, ट्विन ब्रेड या फिर सिंगल ब्रेड पे काफी सारी वीडियो है, शॉर्ट हेयर में भी है, लॉन्ग हेयर में भी है। क्योंकि जो पुराने सब्सक्राइबर हैं उनको तो पता होता है, लेकिन जो न्यू सब्सक्राइबर ऐड होते हैं, जिस वीडियो पे ऐड होते हैं, वो लोग फिर आगे यही मुझे बोलते हैं कमेंट में कि ऑयलिंग कीजिए या फिर वेट कॉम्बिंग कीजिए या फिर हेयर कॉम्बिंग कीजिए नॉर्मली। तो प्लीज अगर आप लोग न्यू आते हैं तो आप एक बार चैनल को चेकआउट किया करिए, आप पूरी वीडियो देखा करिए प्लीज, क्योंकि काफी सारी वीडियो ऐसी हैं जो आपके डाउट होंगे। बहुत लोगों की प्रॉब्लम होती है कि एक वीडियो से डाउट क्लियर नहीं हो पाता है, लेकिन जब आप रेगुलर वीडियोस को देखेंगे तो आपके डाउट क्लियर होने शुरू हो जाएंगे। तो अभी सबसे पहले देख लेते हैं कि कैसे बालों से जुओं को बाहर किया गया है जी। क्यों जूम पानी तो आती है ना, आती है आती है। माँ जी जूम पा दो सिर में, दिख है पा दो जल्दी, जूम पाओ सिर में। मेरे सिर में जूम हो रही है। हाँ पा के दिखाओ जल्दी, आगे को पाओ, इधर को, इधर हो रही है आगे की साइड, ऐसे। सही से देखो, ऊपर ऊपर से मत देखो। मैंने क्या देख लिया, मैंने क्या दिखा है बहुत ज्यादा। जल्दी माँ जी जो हो रही है पाइयो, पागल तो ना पागल ना हो, जल्दी जूम देख रही है ऐसे ही। हाँ दिख जाएगी, जब निकल जावे तो समझ जाइयो कि दिख गई, ठीक है। ऐसे ही ऐसे पाओ अच्छे से, टाइट हाथ करके। देख ले, फिर हट गई। अरे जो पाओ जल्दी सही से। जूम पा रही है, जूम देख रही है, दिख जाएगी, दिखे है खूब। हाँ एक बार हाथ घुमावे, फिर हट जावे, फिर घुमावे, फिर हट जावे। अच्छे से पाओ, मन लगा के। पाई ना पाई? पागल तो ना छोड़ी, जूम पा रही है। अरे पा जाएगी यार, इधर को और पा दो, इधर को और पा दो। देखना रही, मन लगा के नहीं मिल जाती। धरी धरी निकालो। माँ जी नींद आने लगी, मैं सो जाऊं, तुम ऐसे ही जूम देखती रहो। हैं? जूम रखी है, पा नहीं सकती, इतनी हराम हो रही है हमारी दादी।
हाँ जूम नहीं देख सकती हमारे सिर में। हाँ देख रहे हैं हमारा जो अंदर है इधर जो है। तो इस वीडियो को रखेंगे इतना ही और मिलेंगे आगे वीडियो में कल सुबह 8 बजे। तो आप लोगों ने देख ही लिया होगा कि कैसी नीट पिकिंग ये रही है। प्लीज कमेंट सेक्शन में अपनी क्वेरी डालना, कोई भी डाउट आपका हो या फिर कुछ भी ऐसा सिस्टम। तो आपने बोला भी था कि बचपन की स्टोरी शेयर कीजिए, तो एक तरह से इसी को बचपन की स्टोरी समझ लेना, क्योंकि मेरी दादी ऐसे ही ऑयलिंग करती है, मुश्किल से बिठानी पड़ती है। बहुत रिक्वेस्ट की थी जब जाके दादी बैठी थी, और जब बैठ गई तो उसमें भी ड्रामे। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। तो एक लाइक तो बनता है और एक शेयर बनता है, ठीक है। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, नमस्कार।